हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू आवर चैनल डेली हेल्थ टिप्स। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बाजू वाले बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आप देख सकें हमारा वीडियो सबसे पहले। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जाने वाले हैं सूखी खांसी यानी कि ड्राई कॉफ को ठीक करने के लिए कुछ आसान से होम रेमेडीज़ के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, खांसी वैसे तो जुकाम और साथ ही फ्लू के साइड इफेक्ट से होती हैं, लेकिन दोस्तों जब भी मौसम में ज़रा सा भी बदलाव होता है तो सबसे पहले उसका असर हमारे शरीर पर पड़ता है और सर्दी खांसी जैसी बीमारी हमें जकड़ लेती हैं। वैसे दोस्तों, सर्दी होने से हमारा नाक गला सभी बंद हो जाता है और हमें सांस लेने में भी प्रॉब्लम होती है। ऐसे में कई बार सर्दी तो ठीक हो जाती है, लेकिन फ्रेंड खांसी लंबे समय तक हमें परेशान करती ही रहती हैं और ये खांसी बिना कफ के सूखी ही होती है। जी हाँ फ्रेंड्स, वैसे खांसना एक सामान्य बीमारी है, यानी कि बहुत ही कॉमन हेल्थ प्रॉब्लम है, लेकिन सूखी खांसी यानी कि ड्राई कॉफ बेहद ही ज़्यादा खतरनाक होती है, क्योंकि फ्रेंड जब खांसी लंबे समय तक बनी रहती है तो ऐसे में ये आपके लिए प्रॉब्लम का सबब बन जाती है। मतलब कि फ्रेंड्स खांसते खांसते पूरे पेट में और साथ ही पसलियों में भी दर्द होने लगता है। ऐसे में फ्रेंड्स अगर आप भी लंबे समय से सूखी खांसी से परेशान हैं तो ऐसे में फ्रेंड्स आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको सूखी खांसी के कुछ इफेक्टिव होम रेमेडीज़ बताएंगे जो कि आपकी खांसी को ठीक करने के लिए रामबाण इलाज सिद्ध होंगे। तो चलिए जान लेते हैं इन होम रेमेडीज़ के बारे में। दोस्तों, अगर आपके लिए वीडियो यूजफुल है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। सबसे पहला उपाय है फ्रेंड्स अदरक और सती नमक। जी हाँ, अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होते हैं जो कि फ्रेंड्स आपको ड्राई कॉफ से बहुत जल्दी राहत दिलाते हैं। ऐसे में फ्रेंड्स सूखी खांसी होने पर आप अदरक को क्रश कर लीजिए और उस पर थोड़ा सा नमक डालकर उसे मुंह में 5 मिनट तक रखिए। उसके बाद गुनगुने पानी से कुल्ला कर लीजिए। ऐसा करने से फ्रेंड्स इस रेमेडी से आपको बहुत जल्दी ड्राई कॉफ से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, नेक्स्ट वाला उपाय है शहद यानी कि हनी। जी हाँ, सूखी खांसी में शहद रामबाण इलाज की तरह काम करता है। मतलब कि ये ना सिर्फ आपके गले की खराश यानी कि सोर थ्रोट को दूर करता है फ्रेंड्स, बल्कि गले के इन्फेक्शन यानी कि थ्रोट इन्फेक्शन को भी ठीक कर देता है। इसके लिए 2 टीस्पून शहद को आधे ग्लास गुनगुने पानी में मिलाइए और इसे पीजिए। फ्रेंड्स रोज़ाना इस तरीके को अपनाने से सूखी खांसी यानी कि ड्राई कॉफ से आपको आराम मिलेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स नियमित रूप से गर्म पानी में नमक डालकर गरारे भी कीजिए। इससे भी आपको ड्राई कॉफ से बहुत ही जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स पीपल की गांठ। जी हाँ, पीपल की गांठ को भी सूखी खांसी यानी कि ड्राई कॉफ में बहुत ही ज़्यादा लाभकारी माना जाता है। ये एक आजमाया हुआ नुस्खा है। जी हाँ फ्रेंड, जिससे सूखी खांसी को ठीक करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलती है। उसके लिए एक पीपल की गांठ को पीस लीजिए और इसे 1 चम्मच शहद यानी कि हनी में मिलाकर खा लीजिए। इससे कुछ ही दिनों में सूखी खांसी मतलब कि ड्राई कॉफ ठीक हो जाएगी। दोस्तों, काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर का सेवन कीजिए। जी हाँ, ऐसे में फ्रेंड्स इसका सेवन करने के लिए आप थोड़ी सी काली मिर्च को पीस लीजिए और इसे दूध में मिलाकर इस दूध को पीजिए। इससे आपको सूखी खांसी में बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। इसके अलावा फ्रेंड इस पिसी हुई काली मिर्च को आप घी में थोड़ा सा भून लीजिए, फिर इसे रोजाना खाइए। इससे भी ड्राई कॉफ जल्दी ही ठीक हो जाएगी। दोस्तों, आप हर्बल मसाला चाय का सेवन कीजिए। जी हाँ फ्रेंड्स, सर्दी खांसी में हमारा जी चाहता है कुछ गरम गरम पीने को। ऐसे में फ्रेंड्स हर्बल मसाला चाय से अच्छा आपको क्या मिलेगा? जी हाँ, तो ऐसे में आप अपनी रोज की चाय में तुलसी, काली मिर्च और सती अदरक को मिक्स कीजिए। इससे बनी हुई चाय को पीजिए। इससे आपकी खांसी में आपको बहुत ही जल्दी आराम मिल जाएगा। दोस्तों, आप हल्दी मतलब कि टर्मेरिक का सेवन कीजिए। जी हाँ फ्रेंड्स, हल्दी का इस्तेमाल कई सारी स्वास्थ्य समस्याओं में बहुत ही ज्यादा लाभकारी होता है। ऐसे में फ्रेंड्स सूखी खांसी के उपचार के लिए भी आप हल्दी का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और साथ ही एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज पाए जाते हैं। ऐसे में 1 चम्मच हल्दी को अजवाइन के साथ मिलाकर 1 ग्लास वाटर में बॉईल कीजिए। जब पानी अच्छी तरह से उबल जाए और आधा हो जाए तब आप इसमें थोड़ा सा शहद यानी कि हनी को मिलाकर इसका दिन में कम से कम 3 बार सेवन कीजिए। इससे आपको ड्राई कॉफ मतलब कि सूखी खांसी में इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा। दोस्तों, आप अदरक और सती नींबू का सेवन कीजिए। जी हाँ, अदरक और सती नींबू का इस्तेमाल करके भी आप सूखी खांसी मतलब कि ड्राई कॉफ से राहत पा सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स अदरक को पीसकर एक कटोरी में उसका जूस निकाल लीजिए। फिर आप उसमें 1 चम्मच शहद यानी हनी को मिक्स करके धीरे धीरे से इसे चाटिए। इसके अलावा सूखी खांसी होने पर अदरक को पानी में डालकर उबाल लीजिए और जब पानी ठंडा हो जाए तो आप इस पानी को पी लीजिए।
फ्रेंड्स, इस रेमेडी को दिन में कम से कम 3 बार दोहराना चाहिए। इससे आपको ड्राई कॉफ में इंस्टेंट रिलीफ मिल जाएगा। दोस्तों, जलेबी और सती दूध का सेवन कीजिए। इसके लिए आप 100 ग्राम गर्म जलेबी को 400 ग्राम दूध में डालकर खाएंगे तो सूखी खांसी यानी कि ड्राई कॉफ में अत्यंत ही लाभ होता है। फ्रेंड्स, सूखी खांसी को ठीक करने का ये बहुत ही बढ़िया घरेलू उपचार है, इसीलिए आप इसे जरूर ट्राई कीजिए। दोस्तों, आप लहसुन का सेवन कीजिए। जी हाँ, क्योंकि फ्रेंड्स ये एंटीबैक्टीरियल होता है जो कि आपके सूखी खांसी को तुरंत ही गायब कर देता है। ऐसे में फ्रेंड, इसका सेवन करने के लिए आप 1 कप पानी में 2 या फिर 3 लहसुन की कलियों को उबाल लीजिए और जब पानी हल्का सा ठंडा हो जाए तब आप इसमें शहद मिलाकर इसे पीजिए। इससे आपको ड्राई कॉफ में जल्दी ही रिलीफ मिल जाएगा। दोस्तों, मुलेठी की चाय पीजिए। जी हाँ, मुलेठी की चाय पीने से भी सूखी खांसी मतलब कि ड्राई कॉफ में आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। ऐसे में फ्रेंड्स, इस चाय को बनाने के लिए आप 2 बड़ी चम्मच मुलेठी की सूखी जड़ को एक मग में रख लीजिए और आप इस मग में उबलता हुआ पानी डालें। उसके बाद फ्रेंड 10 से 15 मिनट तक भाप लगने दीजिए और दिन में 2 बार आप इस चाय को लीजिए। फ्रेंड्स, आपको ड्राई कॉफ से बहुत ही जल्दी रिलीफ मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये थे पुरानी से पुरानी सूखी खांसी को ठीक करने के लिए कुछ इफेक्टिव होम रेमेडीज। ऐसे में फ्रेंड्स, अगर आप भी बहुत दिनों से सूखी खांसी से परेशान हैं तो ऐसे में आप इन उपायों में से कोई भी एक उपाय को ट्राई कर सकते हैं। आपको सूखी खांसी या फिर ड्राई कॉफ से बहुत ही जल्दी छुटकारा मिल जाएगा और आप हेल्दी हो जाएंगे। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम आपका रिप्लाई ज़रूर देंगे। तब तक के लिए ईट हेल्दी एंड स्टे फिट। बाय।